नमस्ते, मेरा नाम समोसा है। मुझे ज्यादा खाने से ट्रांस फैट बढ़ता है जो दिल की नसें जाम कर सकता है। नमस्ते, मैं मोमोज हूँ। मुझे ज्यादा खाने से रिफाइंड मैदा पाचन बिगाड़ता है और गैस की समस्या बढ़ती है। नमस्ते, मैं बर्गर हूँ। मुझे ज्यादा खाने से सैचुरेटेड फैट बढ़ता है, कोलेस्ट्रॉल और मोटापा बढ़ता है। नमस्ते, मैं पिज्जा हूँ। मुझे ज्यादा खाने से सोडियम और फैट बढ़ता है, दिल और वजन प्रभावित होते हैं। नमस्ते, मैं कोल्ड ड्रिंक हूँ। ज्यादा पीने से शुगर स्पाइक होता है, हड्डियाँ और दांत कमजोर पड़ते हैं।